सर बिल्कुल बहुत ही दुखी हैं हम जब भी जाते हैं, हम बात भी यही होती है हमारी। और यहाँ पे हैं, बट आई थिंक जब हम वापस जाएंगे तो मेक श्योर के हमसे जो हो पाएगा हम लोगों के साथ खड़े रहेंगे, क्योंकि वो हमारे लोग हैं और उन्होंने बहुत दिल से हमें हमें हमेशा सपोर्ट किया है और हमारा भी हक बनता है कि उनके साथ खड़े रहें। बट उसके साथ साथ मैं सभी NGO और जितने भी लोग हैं उनको मैं अपील करूँगा कि प्लीज़ आप सभी के साथ खड़े रहें। जो भी आप सपोर्ट कर सकते हो, चाहे छोटी है चाहे बड़ी है, हमेशा एक दूसरे के लिए हम खड़े रहेंगे और करना भी चाहिए हमें। तो उम्मीद करते हैं कि जाके हम भी ये देखें और हेल्प करें। Never misses the penalty corner. Another black flicker.